ब्लैक को कट करोगे इसको। ओके इसमें सर देखो अर्थिंग वाला दोनों कौन सा स्प्रे है? को कट करोगे ना? ये कट करना है, और जो इसमें ऑरेंज और ग्रीन है ना सर, ओके। उसको कट करना है। ऑरेंज एंड ग्रीन हाँ, ऑरेंज एंड ग्रीन इसको कट करना है। केवी का। हाँ सर। ये वायर भी काट। अभी सर जो ये सील्ड है ना, इसको सील्ड को अर्थिंग बनाना सर, निकाल के अच्छे से। तो फिर योगा कॉल करता हूँ मैं। इसी को सर बनाएंगे अर्थिंग। ओके ओके। इसे ब्लैक वायर को कट करोगे। हाँ सर, ब्लैक वायर डमी है ना, उसको निकाल देंगे ब्लैक वायर को। तो अर्थिंग से मिल गया ना। ये अर्थिंग नहीं होता? नहीं नहीं नहीं, इसको केवी में इसका काम डमी है बस। इसको भी अभी नहीं। 3 हो गया ना। हाँ, अभी 3 हो गया, 3। एक वायर वाला है अर्थिंग और एक तो ठीक। ओके लिखो। सर इसको इधर सर इतना निकालना है, इस टाइप से सेंटर में आपका। थोड़ा होल्ड करना है इसको। ओके इधर होल्ड हो जाएगा, इधर बाहर डालना, विनोद बाहर डालना। फुल टाइट करना है सर, फुल टाइट। जो सर ये पिन है ना, ये पिन में जो ये होल रहता है ना, होल सर, ये वायर है ना, इस होल तक आना चाहिए। ओके ये वायर ना इस होल तक आना चाहिए, तब अच्छे से क्रिम्प होगा। ठीक। अच्छा इधर से ले लो। नहीं अभी अभी चाहिए। अभी सर मेन इम्पोर्टेंट काम है इसका सर। कौन सा? हाँ सर, ए डालना है जहाँ पे, यहाँ पे जैसे ए डाला है रेड, रेड। ए में रेड जाएगा, ठीक है सर। उसका लेफ्ट में वाइट, ए का लेफ्ट में, बी में सर वाइट। वाइट, और सी अर्थिंग। अर्थिंग। ये सर दोनों, ठीक है। ए रेड रेड, बी वाइट, सी से अर्थिंग। अर्थिंग। इसको सर पूरा निकालना है इधर। ये रबड़ का क्या करेगा? वो लगेगा, वो उसमें भी जाएगा भैया, उसमें भी अच्छा। जाएगा लास्ट में। डबल लगता है।
ये भी हो, ये रेड इसमें सर इधर है, इसमें ए में रेड डालेंगे सर, इधर ए में रेड डालना है, यही सर इम्पोर्टेंट काम इसमें पूरे में। इसको पुश करना है। इसको इससे पकड़ के प्रेस करना। पुश करना है सर। ठीक है। इतना इधर आ गया ना, इतना पुश करना है इसको। ठीक है। ए को कर दिया, अभी वी में वाइट डालना सर। हेलो। हाँ टाइट करना है इसमें, सही से हाथ लगा दो, इधर से इधर प्रेस करके थोड़ा हथेली लगा के करना। इधर हथेली लगा ले आराम से। ये मारो, इतनी देर देखो मैं घूमे नहीं तो